अस्सलामुअलैकुम। आज हमारे पास डेल लैटिट्यूड E6430 आया है। इसमें साउंड का प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रहा। स्पीकर की जगह क्रॉस बना हुआ आ रहा है। ड्राइवर भी ओके है, सब ओके। हार्डवेयर में इशू है। देखते हैं, चेक करते हैं। ये देखें, साउंड नहीं आ रहा। ये वीडियो चलाई, ये रहा है। ठीक है, इसको चेक करते हैं। सबसे पहले इसको ओपन कर लेते हैं। ये हो गया शट डाउन। सबसे पहले बैटरी निकाल लीजिए। ये पेज खोलेंगे सारे। ठीक है, ये अंदर वाले स्क्रू भी सारे खोल लेंगे। पेज खोलिए सारे। अब कीबोर्ड वगैरह निकाल लेते हैं। ये अंदर वाले पेज ये भी खोलेंगे। ठीक है, ये निकाल लेंगे। देखते हैं क्या मसला है इसको। एक दफ़ा बोर्ड की सफाई कर लिया, ठीक है। दोबारा से एक दफ़ा हार्ड लगा के एक्सटर्नल माउस से चेक कर लेते हैं इसको, क्या आया, साउंड आई है कि नहीं। ठीक है,
एरर सीन आ रहा है। केबलें निकाल ली दोनों, कैम हुआ LCD की ये सब बोर्ड निकाल ठीक है। ये इसमें थोड़ा वाटर गया हुआ है, वाटर डैमेज हुआ लग रहा है इस जगह पे। ये इसी के साथ नज़र आ रहा है, सारा चेक करते हैं, साफ सुफ करते हैं पहले इसको। इसको मैंने एक्सटर्नल तौर पे लगा लिया है, चेक कर रहा हूँ, ठीक है। चेक कर लिया है, अब साउंड काम कर रहा है, ठीक है। इसको फिट करके अब आपको दिखाता हूँ। ये वाटर डैमेज की वजह से ही साउंड का मसला आ रहा है, ठीक है। इसको फिट करते हैं, चेक करते हैं।
बहुत अच्छे तरीके से बिठा लिया। स्क्रू वगैरह सारे लगा देंगे। साथ साथ लगाते जाना। लगा दें साथ में। पेच लगा देंगे। क्लिप भी लगा देंगे। वाईफाई
फ्यूज लगा कर ज़रा चेक करते हैं। चेक करते हैं साउंड को, फिट हो गया, देखते हैं साउंड आई है या नहीं। आगे साउंड हो रही इब्तदाई तौर पे तो आवाज़ आ गई इसकी। ये देखें आइकन भी अब क्रॉस ख़त्म हो गया। ठीक है, ये वॉल्यूम और ये वीडियो दोबारा चला के देखते हैं। ठीक है, अब कोई एरर नहीं है, सीधा वीडियो चलिए। ठीक है, Coke Studio Season ओके हो गया।